नौकर एक मालकिन के साथ कुछ गलत कर रहा होता है। तभी वो मालकिन जग जाती है और उसे पता चल जाता है। तभी वो नौकर से कॉफ़ी मांगती है और नौकर उसको कॉफ़ी दे देता है। लेकिन मैम ने इसको पहले ही देख लिया था कि इसने कॉफ़ी में कुछ न कुछ मिलाया है। तो और मैम साहब ने उसके पति को